दोस्तों ये नौकरानी अपने शरीर पर इस लड़की को लिख कर दिखाती है, जिसमें लिखा होता है कि ये चाय मत पीना। इसके बाद ये लड़की बहुत ही ज्यादा घबराने लगती है। तब ये लड़का कहता, क्या हुआ, तुम चाय नहीं पी रही हो? इसके बाद ये लड़की जानबूझकर चम्मच को नीचे गिरा देती है और इस गिलास को चेंज कर देती है। और जैसे ही ये लड़का इस चाय को पीता है तो इस लड़के की मौत हो जाती है। दोस्तों अब आगे इस लड़की के साथ क्या हुआ, जानने से पहले जो भी भक्त महादेव को दिल से मानते हैं वे जरूर से वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। और तब ये लड़की इस नौकरानी से कहती है, मगर तुम्हें कैसे पता कि चाय में जहर? तब ये नौकरानी इस लड़के के बारे में सब कुछ बता देती है।